क्या आप भी फ्री में कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो? डाउनलोड करके आप अपनी वीडियोस में लगाना चाहते हो? अगर आप लगाना चाहते हो तो ये वीडियोस मैं आप ही के लिए लाई हूँ, जिसमें आप फ्री कॉपीराइट फ्री डाउनलोड कर सकते हो साउंड इफेक्ट और करके अपने वीडियोस में इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आप साउंड इफेक्ट अपनी वीडियोस में इस्तेमाल करते हो ना, तो वो आपके वीडियोस को इनहेंस करता है, काफी मजेदार वीडियोस को बना देता है। ठीक है, तो हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है पूनम सॉकेट चैनल में। मैं एक छोटी सी वीडियो लेके आ गई हूँ, जिसमें हम जानेंगे कि आप साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करते हैं। बहुत सारे वेबसाइट है, लेकिन उसमें कॉपीराइट आ जाती है। ठीक है, अगर उनसे डाउनलोड करके हम अपने वीडियोस में लगाते हैं तो। पर मैं आपको वो वेबसाइट बताऊंगी जहां से हर कोई एक बड़ा कंटेंट क्रिएटर डाउनलोड करता है और लगाता है, और वो कॉपीराइट फ्री होता है। ठीक है, तो और वीडियो के एंड में जानेंगे दोस्तों कि डाउनलोड करना तो देखिए आसान होता है, आप डाउनलोड इजीली कर लेते हो, पर उसे किस तरीके से हम अपने वीडियोस में ऐड करेंगे वो मैं वीडियो के एंड में आपको बता दूंगी। ठीक है, तो एंड तक वीडियो में बने जरूर रहिएगा, ताकि आपको क्लियरली पता चल सके कि कहाँ से डाउनलोड करना है और कैसे हमें इसे वीडियोस में इस्तेमाल करना है। ओके गाइस, तो और मैं एक बेनिफिट बता दिया है आपको, साउंड इफेक्ट आप यूज करते हो अपने वीडियोस में तो क्या बेनिफिट होता है। दोस्तों डिसएडवांटेज भी होता है। देखिए, आप अगर बिगिनर हो ना यूट्यूब पे, तो कोशिश करो कि ज़्यादा साउंड इफेक्ट, म्यूजिक, बैकग्राउंड म्यूजिक ये सब बहुत कम यूज़ किया करिए। क्योंकि देखिए, हमें पता नहीं होता है कि कब कॉपीराइट स्ट्राइक दे देगा, क्योंकि अभी बहुत ही कॉपीराइट स्ट्राइक का प्रॉब्लम होता है। ठीक है दोस्तों, तो आप कोशिश करिएगा कि आपको जितना चाहिए होता है उतना तक ही यूज़ किया करें। अभी ये प्रॉब्लम चल रहा है कि अभी तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आती है ना, लेकिन आपको अगर वीडियोस यूट्यूब अगर मोनेटाइज हो जाती है ना, तो बाद में ये थोड़ा प्रॉब्लम देखने को मिलता है। ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होता, बट कॉपीराइट का क्लेम आता है। कॉपीराइट स्ट्राइक अलग बात होती है, कॉपीराइट क्लेम अलग बात है। क्लेम आप इजीली सॉल्व हो जाता है, पर स्ट्राइक का थोड़ा प्रॉब्लम होता है। ठीक है दोस्तों, तो आप इजीली यूज कर सकते हो, बट जितना हद तक आप यूज करना चाहते हो उतना तक ही करना, लिमिट में करना अच्छा बात होता है। तो ठीक है, ये एक डिसएडवांटेज मैं आपको बता दूं। तो आइए जानते हैं कहाँ से हम फ्री कॉपीराइट साउंड इफेक्ट मजेदार वाले डाउनलोड करते हैं। तो चलते हैं हम अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तरफ। उससे पहले आप अगर चैनल पे नए हो दोस्तों, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक भी जरूर कर देना, क्योंकि बहुत लोग इन्फॉर्मेशन तो ले लेते हैं पर लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते। भाई आप किसी से सीखते हो तो लाइक जरूर कर दिया करो और सब्सक्राइब भी जरूर कर दिया करो, क्योंकि आप वीडियो से कुछ सीख रहे हो। ठीक है ना, फालतू के वीडियोस तो देख नहीं रहे हो, मैं बता भी नहीं रही हूँ फालतू की बातें। ठीक है, तो आप अगर किसी से सीखते हो कुछ, तो उन्हें भी सपोर्ट कर दिया करो, है ना। तो चलते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तरफ। गूगल ओपन है। ओपन करने के बाद माई इंस्टेंट लिख के सर्च कर लेना है। मैं ऑलरेडी की हुई थी, तो यहाँ पे देखिए दिख रहा है माई इंस्टेंट। क्लिक करने के बाद पहले वाले वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक जैसे ही करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब आपको इसमें से एक एक गाने पे क्लिक करके सुन लेना है, सॉरी साउंड को। ठीक है, जो भी पसंद में आएगा उसे क्या करना है, यहाँ पे देख रहे हो ना, ये जो साइन है शेयर का साइन, इस पे क्लिक करना है। क्लिक जैसे ही करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब जहां भी आप चाहो इसे शेयर कर सकते हो। मैं बीएन ऐप में चाहती हूँ इसे रखना, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगी। इस तरीके से आप अपने ऐप में सेंड करके, सेव करके अपने वीडियोस में यूज कर सकते हो। अब इफेक्ट में अब मैं क्लिक करूंगी। करने के बाद मुझे इसे सेव करना है यहाँ। ठीक है, तो यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे नाम देके के आपको सेव करना पड़ेगा, जिस भी नाम से आप सेव करना चाहते हो। जैसे वो था फा। ठीक है, ताकि आप याद करके रख सको और इसे जब वीडियो में यूज करो तो ये आपको याद रहे और क्लिक करके आप यूज करोगे। मैं आगे बताऊंगी आपको। तो क्रिएट एल्बम हो गया है, तो ये मेरा ऐड हो गया है। आपको मैं एक बार दिखा दे रही हूँ, ये देखिए नीचे ऐड हो गया है फा बोल के। ठीक है ना, तो इस तरीके से ऐड हो गया है। अब इसे मैं आपको यूज करके दिखाऊंगी कि वीडियोस में किस तरीके से इसे ऐड करते हैं। तो चलते हैं हम अपने वीएन ऐप की तरफ, उसे ओपन करते हैं क्योंकि मैं उसी में एडिटिंग करूंगी। पे जाके न्यू प्रोजेक्ट सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सेव करें। ठीक है, जो भी आपको वीडियो चाहिए यहाँ से वो वीडियो ले लीजिए, जिस वीडियो में आपको साउंड इफेक्ट लगाना है। ठीक है, जैसे मुझे इस वीडियो में चाहिए
तो ये वीडियो मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब साउंड इफेक्ट देखिए यहाँ पे आपको आ गया है, ठीक है। अब मुझे यहाँ से साउंड इफेक्ट को ऐड करना है, तो यहाँ पे दिख रहा है आप प्लस का आइकन, ये प्लस पे जाएंगे तभी मेरा साउंड यहाँ से ऐड होता है, ठीक है। तो प्लस के आइकन पे प्रेस करना है, इफेक्ट पे जाना है। अब ये देखिए हमें ये रखना पड़ेगा उसे क्या लिख के मैं उसे सेव की थी, तो फा लिख के मैं सेव की थी, इस पे क्लिक करना है। अब ये देखिए आपका ये यहाँ पे आ गया है। मैं थोड़ा सा चला के दिखा दे रही हूँ आपको वीडियो, एक मिनट, ये साउंड बंद है। ये देखिए आपको मैं प्ले करके दिखाती हूँ, ये देखिए ऐड हो गया ना। तो इस तरीके से ऐड करते हैं वीडियोस में साउंड इफेक्ट दोस्तों, ठीक है। दोस्तों अच्छी लगी तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तो आशा है दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी इन्फॉर्मेशन। अगर अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक जरूर करके जाना। नेक्स्ट टॉपिक आपको किस बेसिस पे चाहिए मेरे को कमेंट में भी जरूर बता देना। और हाँ, आपको कोई क्वेरीज रहे इससे रिलेटेड, वीडियो से रिलेटेड, तो मुझे कमेंट में भी जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियोस के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव, हैव अ नाइस डे एंड टेक केयर।